वृत्ति प्रभाकर वृत्ति प्रभाकर ग्रंथ में पेज नंबर दो सौ पचहत्तर और दो सौ पचहत्तर पेज के ऊपर उनचालीस नंबर का शीर्षक है अनिर्वचनीय ख्याति में उक्त चारी मत का अनुवाद और ताकि समाप्ति का दोहा बराबर तो अनिर्वचनीय ख्याति में तो अभी तक जो कही हुई मत है वो चार मत है उनका थोड़े में अनुवाद कर रहे हैं फिर उसकी समाप्ति को बताने के लिए दोहा भी लिख रहे हैं ठीक इस स्थिति से सर्परस्ता गोचर भ्रम होवे तहा सिद्धांत में अनिर्वचनीय ख्याति है ठीक सर्प के ऊपर रजत का भ्रम होता है सुप्ति के ऊपर रजत का सर्व रज्जु रज्जु के ऊपर सर्प का भ्रम होता है और शक्ति के ऊपर रजत का भ्रम होता है तो वहाँ पर वेदांत मत के अनुसार कौन सी ख्याति है अनिर्वचनीय ख्याति है अर्थात उत्पन्न हुआ सर्प न सत है न असत है न सत असत उभय रूप है किंतु सत असत से विलक्षण अनिर्वचनीय है ठीक इस रीति से सर्परस्तादि गोचर सर्परस्तादि को विषय करने वाला भ्रम भ्रम ज्ञान हो वे ता सिद्धांत में वेदांत मत में कौन सी ज्ञाति अनिर्वचनी ज्ञाति कही है ता वे चार ही पक्ष है बराबर एक तो कवि तार्किक नृष्य भट्टोपाध्याय का मत है ता में उस मत में अधिष्ठान इंद्रिय का संबंध ही अध्यास का हेतु है अधिष्ठान का सामान्य ज्ञान अध्यास के लिए कारण नहीं है किंतु अधिष्ठान का इंद्रिय के साथ संबंध अधिष्ठान से इंद्रिय का संबंध अध्यास का हेतु है अधिष्ठान का सामान्य ज्ञान हेतु नहीं अन्य आचार्य के मत में उपाध्याय को छोड़कर बाकी जितने भी वेदांत के आचार्य उनके मत में अधिष्ठान का सामान्य ज्ञान अध्यास का हेतु है लग गया सामान्य ज्ञान को धर्मी ज्ञान सामान्य ज्ञान का दूसरा नाम क्या है उपाध्याय मत में मत से भिन्न तीनों मत में बराबर क्या लिखा गया तीनों मत में मत में क्या आगे लिखिए सामान्य ध्यान को हो उपाध्याय मत से भिन्न तीनों मत में सामान्य ज्ञान को अध्यास कारणता मानी है ठीक है याते तीनों मत धर्मी ज्ञानवादी है अतः उपाध्याय को छोड़कर बाकी के तीनों भी मत कैसे धर्मी ज्ञानवादी है, है। तीन में भी अध्यस्त पदार्थाकार ही अविद्या की वृत्ति रूप भ्रम ज्ञान हो गया है, यह पक्ष समीचीन है बराबर अध्यस्त पदार्थ सर्पाधिक उसको विषय करने वाली वृत्ति अविद्या की अर्थात अर्थात भी जिस्मत में माना है ध्यानध्यास भी जिसमत में माना है है कि और अविद्या की जो वृत्ति है वो केवल अध्यस्त पदार्थों को ही विषय कर रही है न कि अधिष्ठान को अधिष्ठान के सामान्य ज्ञान को फिर अधिष्ठान के सामान्य ज्ञान को अधिष्ठान की इतम अंश को ग्रहण करने वाली वृत्ति अंतकरण की है अविद्या की यह पक्ष सबसे उत्तम है तीन में भी अध्यस्त पदार्थाकार ही अविद्या की रूप भ्रम हो गए है यह पक्ष ही समीचीन है और अधिष्ठान गोचर दृत्ति हो वे है यह पक्षा लिखना है भाई जो वृत्ति रूप है कि नहीं तो रूप को काट दीजिए और वृत्ति के आगे कुछ लिखिए थोड़ा सा क्या लिखेंगे हो वे है यह पक्ष और और इदमाकार रूप इतना लिखना है इदमाकार रूप हो गया आ है छपा देखिए और अधिष्ठान गोचर इधमाकार बराबर अधिष्ठान को विषय अधिष्ठान गोचर इदमाकार तथा अध्यस्ता का दो बात हुई अधिष्ठान इदम पदार्थ उसको विषय करने वाली और अध्यस्त तो सर्प रजत उसको विषय करने वाली

फिर आगे दो मतों के बारे में बोल रहे हैं वेदांत के तीन मत के में से दो मत के बारे में आप कह रहे हैं और अधिष्ठान गोचर अविद्या की वृत्ति हो गए और इदमाकार वृत्तिरूप सामान्य ज्ञान जो अध्यास्त का अध्यास का हेतु तासे निर्वाह हो गए जो सामान्य ज्ञान है उससे क्या होता है अध्यास बन जाता है अध्यास के हेतु है तासी निर्वाह हो रहे है उससे काम चल जाता है फिर अध्यस्त गोचर अविद्या की वृत्ति का आनंदी कहा को विषय करने वाली अविद्या की वृत्ति मानने की जरूरत नहीं है अधिष्ठान को विषय करने वाली दम आकार वृत्ति हुई उस वृत्ति में अभिव्यक्त जो तो साक्षी वह इदम पदार्थ का भी प्रकाशन कर देता है और इदम कार चेतन स्थ अविद्या का, का परिणाम जो सर्प उसको भी प्रकाशित कर देता है उस सर्प को पदार्थ को प्रकाशित करने के लिए क्या अविद्या की हाँ, अविद्या की वृत्ति अलग से मानने की जरूरत नहीं एक मत यह था वो भी ठीक नहीं इतना यह पक्ष और इदम आकार वृत्ति रूप सामान्य ज्ञान जो हो अध्यास का हेतु तासे ही निर्वाह हो उससे ही काम चल जाता है तो अध्यस्त गोचर अध्यस्त सर्पादि उसको विषय करने वाली अविद्या की वृत्ति अध्यस्त गोचर अविद्या की वृत्ति का अनंगीकार स्वीकार करने की जरूरत नहीं अनंगीकार पक्ष समीचीन नहीं है मतलब ये दो पक्ष समीचीन नहीं है ध्यान में आ रहा है कि नहीं बात एक कुल मिलाकर कितने मत हुए चार ये तो उपाध्याय का मत हुआ जिसका खर कर दिया है रह गए बाकी के तीन कि जो कि अध्यस के लिए कारण अधिष्ठान का सामान्य ज्ञान मानते हैं उन तीन मत में से एक मत तो कौन सा समीचीन है वो ऊपर बता दिया अभी अभी क्या कहा था कि अध्यस्त पदार्थ आकार अविद्या की अविद्या का ही परिणाम है अध्यस्त पदार्थ आकार और अध्यस्त पदार्थों को विषय करने वाली अविद्या की वृत्ति केवल अध्यस्त पदार्थों को ही विषय करती है ऐसी अविद्या की वृत्ति मानते जो लोग उनका मत समीचीन है फिर कौन समीचिन नहीं इतना तो कह रहे अधिष्ठान को ग्रहण करने वाली दमाकार वृत्ति और अध्यस्ताकार अविद्या की वृत्ति हो गए है ये दूसरा मत हुआ कि नहीं <coughs> और अधिष्ठान गोचर दमाकार तथा अध्यस्ताकार है कि नहीं कौन वृत्ति किंतु अवि आविद्... अविद्या की वृत्ति कैसी जिसका विषय दोनों भी है ये भी ये दूसरा मत हुआ था अविद्या की वृत्ति का विषय कौन कौन इदमाकार जो क्या अधिष्ठान का है और अध्यस्त पदार्थ दोनों भी अविद्या वृत्ति के क्या है ये, ये मत भी समीचीन नहीं।, नहीं है अविद्या की वृत्ति हो गई और यह पक्ष और इदमाकार वृत्ति रूप जो अध्यास अब तीसरा पक्ष कौन सा केवल इदमाकार जो के वृत्ति है है कि नहीं उससे उसमें अभिव्यक्त जो साक्षी वह सर्प का भी प्रकाशन कर देता है और अधिष्ठान के इदम का भी प्रकाशन कर देता है अध्यस्त तो उसको विषय करने के लिए स्वतंत्र अविद्या की वृत्ति मानने की जरूरत नहीं ये जो मत था ये भी ठीक नहीं।, है और इदम आकार वृत्ति रूप सामान्य ज्ञान जो अध्यस्त का हेतु तासी निर्वाह हो है अध्यस्त गोचर अविद्या की वृत्ति का अध्यस्त को विषय करने वाली अविद्या की वृत्ति लोग मानते कार समीची का अनंगीकार तो का पक्ष समीचीन नहीं लग गया इतना ते अभ्यास का हेतु सामान्य ज्ञान का अनंगीकार पक्ष उपाध्याय का भी समीचीन नहीं है उपाध्याय ने अध्यास के लिए कारण किसको माना किसको नहीं माना सामान्य ज्ञान को हाँ अधिष्ठान का सामान्य ज्ञान अध्यास के लिए कारण नहीं ऐसा उसने कहा और अधिष्ठान के साथ इंद्रिय का संयोग वह अध्यास के लिए क्या है कारण ऐसा माना ऐसा जो उपाध्याय का मत है वह भी ठीक नहीं तो इसे अध्यक्ष कहे तो सामान्य ज्ञान का आनंदीकार पक्ष उपाध्याय का भी समीचीन नहीं इस रीति से प्राचीन ग्रंथकारों ने जो लिखा है लग गया इसके अनुसार रही हमने दूषण भूषण लिखे है है कि नहीं दोष और उचित है अनुचित ये सब लिखा है दूषण भूषण लिखे अपने बुद्धि के बल से विचार करें तो इन चारों मतन में दूषण भूषण समान है लग गया और प्रपंच के मिथ्यात्व साधन में प्रपंच के साधन में मतलब प्रपंच मिथ्या इस बात को सिद्ध करने के लिए अद्वैतवाद का अभिनिवेश है अभिनिवेश शब्द का अर्थ आग्रह अद्वैतवादी वेदांतवादियों का आग्रह किसमें है बस ये जगत प्रपंच मिथ्या है कि नहीं इस बात का पक्का ध्यान होना चाहिए और प्रपंच के मिथ्यात्व साधन में अद्वैतवाद का अभिनिवेश है अवान्तर मत भेद के प्रतिपादन में वा खंडन में अभिनिवेश नहीं है अन्य अन्य मतों का प्रतिपादन करना उनका खंडन करना इनमें अभिनिवेश नहीं है आग्रह नहीं किनका वेदांत वेदान्ति का या तो किसी जिज्ञास को खंडित पक्ष ही बुद्धि में आरूढ़े कभी कभी हो सकता है पर की बुद्धि अलग अलग होती है तो जिसका खंडन कर दिया है वो पक्ष किंतु वेदांत का और वेदांत वेदांत सिद्धांत के विरोधी न हो थोड़ी सी प्रक्रिया अलग हो किंतु जिसका सांप्रदायिक रीति के अनुसार खंडन कर दिया हो किंतु किसी को खंडित पक्ष ही यदि अच्छा लगता हो तो भी कोई बात नहीं केवल यह बात बात पक्की होनी चाहिए कि जगत प्रपंच मिथ्या है बराबर और जीव ब्रह्म का ऐक्य है वो आविक्य स्वभावता नहीं है उपाधि कृत वास्तविक सॉरी जो भेद जो है ना वो कैसा है उपाधि कृत है और वास्तविक क्या है अभेद है ये पक्का निश्चय होना चाहिए या किसी जिज्ञासु को खंडित पक्ष बुद्धि में आरूढ़ होवे तो कछु हानि नहीं और एक ही मत के अनुकूल हमने युक्ति लिखी है सो प्राचीन आचार्य के मार्ग से उत्पथक गमन के निरोधार बनी किए प्राचीन जो आचार्य संप्रदाय उनका जो मार्ग उनकी जो रीति पद्धति है उसको छोड़कर उससे बाहर कोई न चला जाए इसलिए उसको ही हमने क्या कर दिया पुष्ट कर दिया कि उनका ही कहना ठीक है जो प्राचीन आचार्यों का कहना है ये बात हमने युक्ति लिखी है सो प्राचीन आचार्य के मार्ग से उत्पथ मतलब उस मार्ग से छोड़कर अलग कई अन्य मार्ग में न चला जावे उत्पद गर्थ लिखी है लग गया दो निश्चल भाषा में यह रीति अनिर्वचनीय की पेशन सी थी।, थी निश्चल बिना निश्चल दास जी महाराज कहते हैं कि निश्चल जी के बिना अर्थात कि न लिखी स्वामी तो निश्चलदास जी ने जिस प्रकार हिंदी में भाषा में या अनिर्वसनीय ख्याति की रीति जो लिखी है इस प्रकार की अब तक किसी ने लिखी नहीं संस्कृत ग्रंथों में हो सकती है किंतु भाषा में इस प्रकार की ये सब इतना सविस्तर ये सब अनिर्वसनीय की रीति अन्य किसी ने लिखी नहीं है निश्चल भी न कि न हो न लिखी किसी ने भी लिखी नहीं है क्या भाषा में यह रीति पद्धत प्रक्रिया ख्याति अनिर्वचनीय की पेश सुजन सुजना सुजन सी पेश ख्याति अनिर्वचनीय अनिर्वचनीय ख्याति सुजन सी सूजन सज्जन लोग उनके लिए अत्यंत प्यार से पेश हो हू। पेश हो मतलब प्रतिपादन करता हूं या किया है यह बात पेश हो और उसका सब लोगों ने स्वीकार करना चाहिए चलिए फिर आगे अब उनचालीस नंबर का शीर्षक पूरा हुआ अब चालीस नंबर को देखिए शास्त्रांतर में उक्त पांच ख्याति के नाम कि नहीं अन्य जो पांच ख्या है छठी है कौन सी नहीं कहती तो पांच ख्याति कौन कौन है उसको बता रहे आप और शास्त्रांतर में अन्य अन्य शास्त्रों में जो भ्रम का लक्षण और स्वरूप क्या है तासे विलक्षण ही भ्रम का लक्षण और स्वरूप है वेदांत मत में अन्य लोगों ने अन्य दार्शनिकों ने अलग अलग रूप से भ्रम का स्वरूप और लक्षण किया है अलग है विलक्षण है ब्रह्म का लक्षण और स्वरूप है इस अर्थ के जनावने को तो मतलब इस अर्थ को बताने के लिए शास्त्रांतर के ब्रह्म के स्वरूप स्वरूप भाष्य में कहे है शास्त्रांतर के अन्य शास्त्रों में कहे हुए जो क्या ब्रह्म के स्वरूप कहा बताया गया है भाष्य में ब्रह्म सूत्र में इस अर्थ के चनावने को शास्त्रांतर के भ्रम के स्वरूप भाष्य में कहें इनका निरूपण और खंडन करें अब उनका हम क्या करेंगे निरूपण करेंगे <coughs> किनका <coughs> भाष्य में जो बताए उनका नहीं हाँ अन्य ख्यातियों का निरूपण करेंगे फिर उसका खंडन करेंगे और जो वेदांत की मुख्य अनिर्वसनीय ख्याति है वही सच है मुख्य है इसको पूरा पुष्ट करेंगे निरूपण और खंडन करें सुक्ति में रजतादि भ्रम होवे ता सिद्धांत पक्ष से बिना वेदांतों को छोड़कर और बाकी के पांच मत है कौन कौन नंबर आत्मख्याति अन्यति अख्याति कितनी हुई पांच हुई कि नहीं सतख्याति असख्यातिन आत्मख्याति तीन अन्यथाख्या चार अख्याति भ्रम चा, के ये नाम कहे हैं इनको भ्रम कहते हैं है कि है। है नहीं उनके मत में भ्रम का नाम क्या है क्या सतख्याति ख्याति कथन प्रतिपादन रूप से प्रतिपादन करते हो को कोई कहता है असत है कोई कहता है आत्मा ही है कोई कहता है अन्य था कोई कहता है आख्या सबका विवेचन आगे हो रहा है सर्व के मत में पंच नाम में अन्यतम भ्रम का नाम प्रसिद्ध है बराबर वेदांत को छोड़कर बाकी के जितने भी है दार्शनिक लोग उन सबके मत में पांच में से ही किसी एक को माना है उन्होंने है कि नहीं अपने अपने संस्कार के अनुसार अब कौन किसको मानता है वो सब एक एक का बात आएगा जैसे रामानु आचार्य अनुयाति को मानते हैं कोई सत्य बाकी दूसरे योगाचार वगैरह बौद्ध लोग असतख्याति कोई आत्मख्याति क्योंकि बौद्ध में विचार प्रकार है अन्यथा ख्याति नहीं है एक सांख्य प्रभाग सर्व के मत में पंचनाम में अन्यतम ब्रह्म का नाम प्रसिद्ध है चलिए अब में से पहली है उसका विवेचन करना है सतख्याति की रीति शीर्षक का यह सिद्धांत है क्या शुक्ति के अवयवन के साथ ही रजत क्या सदा रहे हैं शुक्ति के ऊपर जब रजत का भ्रम होता है कि नहीं तो शुक्ति में शुक्ति के स्वयं क्या अवय है कि नहीं उसके साथ साथ रजत के भी अवयव हमेशा रहते किसमें शुक्ति। शुक्ति। इतना ही नहीं हरेक पदार्थ में हरेक पदार्थ के क्या रहते हैं क्योंकि तो सभी पदार्थ किससे बने हुए पंचकृत पंचमहाभूत बने हुए हैं तो घर भी पंचकृत पंचमहाभूत का है रज्जु भी रजत भी शुक्ति भी सभी पंचकृत पंचमहाभूत के अर्थात सभी क्या अवयव सभी में विद्यमान शुक्ति के अवय के साथ ही रजत के अवयव सदार है। जैसे शुक्ति के अवय सत्य है शुक्ति के अवयव कैसे है सत्य सत्य तैसे ही रजत क्या सत्य है मिथ्या जैसे दोष सहित नेत्र के संबंध थे सिद्धांत में अविद्या का परिणाम अनिर्वस निर्जित उपज है दोष सहित नेत्र का संबंध हुआ शुक्ति के साथ तो सिद्धांत मत में जैसे क्या होता है हाँ सामान्य ज्ञान आदि होकर भी अविद्या का परिणाम हो जाता है रजत रूप से वो अनिर्वसनीय रजत है अविद्या का परिणाम अनिर्वसनीय रजत रूप जाए तैसे दोष सहित नेत्र संबंधते उस प्रकार दोष सहित नेत्र के संबंध से रजत अवयवन से सत्य रजत उपजे है क्योंकि शुक्ति के अवयव में शुक्ति के अवयव के साथ साथ रजत के भी अवयव थे तो जैसे शक्ति के अवय से शक्ति उत्पन्न होती है उस प्रकार दोष सहित नेत्र का संबंध होने के कारण शुक्ति में पड़े हुए जो रजत के अवय उन रजत के सत्य अवयवों से सत्य रजत उत्पन्न होता है ऐसा इनका क्या अतः रजत सत्य है दोष सहित नेत्र संबंध रजत अवय से सत्य रजत हो जाए लग गया अधिष्ठान ज्ञान थे जैसे रजत की निवृत्ति सिद्धांत में वेदांत अधिष्ठान का ज्ञान हो तो अनिर्वसनीय रजत की क्या होती है उसे वही से हमारे यहाँ भी वो बोल रहे कौन सत्यादिवादी अधिष्ठान का ज्ञान हो जाता है विशेष रूप से तो वो रजत के जो अवयव रजत रूप से परिणाम को प्राप्त हो गए थे वो पुनः अपने अवयव में स्थित हो जाते हैं अतः पुनः बाद में शुक्ति ही दिखती है रजत दिखता नहीं ज्ञान से जैसे अनिर्वसनीय रजत की उत्पत्ति रजत की निवृत्ति सिद्धांत में हो गया लग गया शुक्ति ज्ञान बराबर ज्ञान होगा किसका का, शुक्ति का। शुक्ति सत्य रजत का अपने अवय में ध्वस हो गए सत्य रजत का अपने अवय में क्या हो जाता है ध्वंस हो जाता है इसलिए बाद में केवल शुक्ति ही दिखाई देती है रजत यह हुआ सतख्याति का कहना अब उनका खंडन सत्यादिवाद का खंडन यह सत्यादिवादी का मत है सो निराकरणीय है उसका खंडन करना आवश्यक है कहे थे शुक्ति रज दृष्टान्त से प्रपंच को मिथ्यात्व की अनुमति हो गए शुक्ति रजत मिथ्या है और प्रतीत कैसा है उसको दृष्टांत बनाकर इस जगत को हम क्या करते मिथ्या है ऐसा सिद्ध करते अब सत्या मानेंगे तो उनके यहाँ रजत कैसा है सत्य, सत्य। तो जगत को जगत में मिथ्यात्व सिद्ध करने के लिए फिर कोई दृष्टांत ही नहीं, नहीं मिलेगा दूसरी बात बातियों के ऊपर प्रति जो रजत है उसको दुनिया में कितना भी अनपढ़ व्यक्ति हो वो सत्य मानता है क्या नहीं, नहीं मानता है हाँ तो उस रजत को सत्य करना ठीक नहीं है सब एक ही बात बताएंगे फिर यदि ध्वंस होता है तो बाद में शुक्ति को जलाने के बाद उसमें रजत मिलना चाहिए मिलता है क्या नहीं अतः उस रजत को सत्य कहना ठीक नहीं कहे थे शुक्ति रजत दृष्टान्त से लगे ना प्रपंच को मिथ्यात्व की अनुमिति हो गए सत्यादिवाद में शुक्ति में रजत सत्य है सत्यादिवाद के अनुसार इसको दृष्टांत धरी प्रपंच में मिथ्यात्व सिद्धि हो गए नहीं प्रपंच में मिथ्यात्व की सिद्धि नहीं कर सकेगी याते तो यह पक्ष निराकरणी यह पक्ष मतलब कौन सा पक्ष है पक्ष या पक्ष में यह दोष है क्या जी आगे क्या है उक्ति से ना वाली शुक्ति ज्ञान से okay. या पक्ष में यह दोष है शुक्ति ज्ञान से अनंतर प्रतीत सबको क्या काल त्रप्त हो रहे जब अधिष्ठान शक्ति का ज्ञान हो जाता है रजत ब्रह्म निवृत्त हुआ तब क्या ज्ञान होता है काल त्रय तीनों काल में भी क्या शक्ति में रजत नहीं।, नहीं था अब रजत के प्रतिति काल में वहां रजत मानेंगे इस प्रकार की प्रतिति होगी क्या इस प्रतिति के साथ विरोध आएगा काल त्रय भी और रजतम नास्ती इस रीति से शुक्ति में त्रैकालिक रजता अभाव प्रतीत हो जाए बराबर शुक्ति में त्रैकालिक रजत का अभाव क्या होता है सिद्धांत में भी अनिर्वचनीय रजत तो मध्यकाल में हो है मतलब वेदांत में तो की क्या होती है अनिर्वसनीय रजत तो मध्य काल में हो और व्यवहारिक रजताभाव प्रायकालिक है व्यवहारिक रजत भाव कभी भी ही नहीं है व्यवहारिक रजताभाव प्रयकालिक है मिला ना सत्यादिवादी के मत में व्यवहारिक रजत हो गया है किस काल में व्यवहारिक रजताभाव संभव है ना उस काल में व्यवहारिक रजत का सकेंगे क्या नहीं संभव त्रैकालिक रजता से व्यवहारिक रजत कथन विरुद्ध है लग गया त्रैकालिक त्रकालिक रजताभाव की प्रती है अतः व्यवहारिक रजत का कथन कर नहीं सकते रजत कथन विरुद्ध है और अनिर्वचनीय रजत की उत्पत्ति में तो

दोस्त सहित अविध्या से, से ताकि उत्पत्ति संभव है और व्यवहारिक रजत की उत्पत्ति तो रजत की प्रसिद्धि सामग्री बिना संभव है नहीं यदि वहां पर व्यवहारिक रजत उत्पन्न होता है ऐसा मानेंगे तो जरूर वहां पर व्यवहारिक रजत की सामग्री चाहिए और वहाँ को है नहीं तो बोलेंगे क्यों नहीं है रजत के अवयव है वहां पर शुक्ति के अवयव के साथ तो बोलेंगे नहीं मान सकेंगे क्योंकि शुक्ति के जलाने के बाद रजत मिलना चाहिए मिलता है क्या व्यवहारिक रजत की उत्पत्ति और उत्पत्ति तो रजत की प्रसिद्ध सामग्री बिना संभव है और शुक्ति देश में रजत की प्रसिद्ध सामग्री है नहीं व्यवहारिक सामग्री है नहीं याते सत्य रजत की उत्पत्ति शुक्ति देश में संभव है नहीं अर्थात सत्य कीमत बराबर नहीं।, है लग गया जी बस हो गया भाई आज इतना ही रहने